آج ہماری نوجوان نسل جو اس دور سے گزر رہی ہے وہ جدید ٹیکنالوجی کا دور ہے. انٹرنیٹ کے ذریعے پوری دنیا ایک گلوبل ویلج بن چکی ہے. سیٹلائٹ کے توسط سے میڈیا ٹی وی پر ہر قسم کے چینل دستیاب ہیں. تفریح کے ہر قسم کے مواقع ان میں موجود ہیں. یہی وجہ ہے کہ نوجوان نسل میں ایک انٹرنیٹ اور موبائل فون کا استعمال تیزی سے بڑھ رہا ہے. لیکن ہماری نوجوان نسل ان وسائل کا منفی استعمال کر رہی ہے, جس کی وجہ سے نوجوان لڑکے لڑکیاں اپنی اخلاقی قدروں کو کھوتے جا رہے ہیں. ہمارے پروگرام کا آج کا ٹاپک بھی اسی گرد گھومتا ہے. پورے ملک میں سی ڈی شاپ اور موبائل فونز کی دکانیں عام ہیں, اور انہی دکانوں کے اندر ایک کام ہوتا ہے, اور وہ کام یہ ہوتا ہے کہ وہاں پر نوجوان لڑکوں اور معصوم بچوں کو موبائل فونز کے اندر کلپس ڈال کے دیے جاتے ہیں, جنہیں ہم ٹوٹوں کے نام سے بھی جانتے ہیں. دینے والے کو اس بات سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ اس سے معاشرے میں کیا بگاڑ پیدا ہوگا, انہیں صرف اپنے پیسوں سے مقصد ہوتا. اور ہمارے معاشرے میں یہ چیز ایک ناسور کی طرح پھیلتی جا رہی ہے. چھوٹے بچوں کے موبائل فون چیک کریں تو ان کے اندر فحش ٹوٹے یعنی کہ فحش کلپس نظر آتے ہیں, اور ایم ایم ایس کے ذریعے ایک دوسرے کو دیے بھی جاتے ہیں. ہمیں اس بات کا پختہ یقین کہ اگر سچے دل اور اپنی آنے والی نسلوں کے بہتر مستقبل کے لیے سنجیدگی سے کوشش کی جائے تو برائی ضرور ختم ہو سکتی ہے. موبائل فون اور ویڈیوز میں بھاشی کے بڑھتے ہوئے رجحان کو دیکھتے ہوئے ٹارگٹ نے ایک مرتبہ پھر فحش سی ڈیز بیچنے والوں کے ساتھ ساتھ موبائل مارکیٹس میں بیٹھے ان دکانداروں کو بھی بے نقاب کرنے کا عزم کیا. کراچی کے ہر علاقے میں بڑی بڑی موبائل مارکیٹس موجود ہیں, جہاں دن رات لوگوں کا رش رہتا ہے. ان مارکیٹس میں جگہ جگہ پر ہمیں لوگ کمپیوٹر لیے بیٹھے نظر آتے ہیں, جن کا کام لوگوں کے موبائل فون میں مختلف چیزیں ڈاؤن لوڈ کر کے دینا ہوتا ہے. لیکن یہ لوگ جو سب سے زیادہ عوام میں فروخت کرتے ہیں وہ ہیں پنجابی گانے, فحش مجرے اور دیسی ولائتی ٹوٹے. ہم نے کراچی کی تقریباً تمام ہی مارکیٹس میں اپنے نمائندے بھیج کر موبائل فونز میں یہ کلپ ڈاؤن لوڈ کرانے کا ٹاسک دیا. اور ہمیں کہیں سے بھی منع نہیں کیا گیا. ناظرین, جب ہماری ٹیم موبائل مارکیٹس کے اندر گئی تو دکانداروں کے اندر ایک کھلبلی سی مچ گئی. وہاں پر ہماری ٹیم کو دکانداروں کی ویڈیوز بنانے سے سختی سے منع کر دیا گیا. ہماری ٹیم نے کچھ خفیہ ویڈیو بھی وہاں پر بنائی, جسے آن ایئر کرنے پر ہماری ٹیم کو دھمکیاں بھی دی. لیکن ہم نے ان تمام باتوں کی پرواہ نہ کرتے ہوئے اپنے کام کا آغاز کیا. افسوس اس بات کا ہوتا ہے کہ یہاں پر موجود آرگنائزیشن ہوتی ہے جو انہیں سپورٹ کرتی. میرا سوال ہے ان تمام لوگوں سے جو ایسے لوگوں کو سپورٹ کرتے ہیں کہ یہ کہاں کی شرافت ہے کہ ایک معصوم بچے کے موبائل میں 50 سے 60 روپے میں فحش کلپس ڈال دیے جاتے ہیں, اور یہی چیزیں ہمارے معاشرے میں عام ہوتی جا رہی ہیں. کیا ان لوگوں کو خود اس چیز کے اوپر سختی نہیں کرنی چاہیے؟
मार्केट्स में दुकानदारों के मफाद में काम करने वाली यूनियन, जरा इस बात पे गौर करें कि इनकी मार्केट्स में हो क्या रहा है। इनकी मार्केट्स के दुकानदार हमारी आने वाली नस्लों को क्या बेच रहे हैं। आजकल छोटे छोटे बच्चों के पास मोबाइल फोन्स हैं। ये फहश फिल्में एक मोबाइल से दूसरे मोबाइल में मुंतकिल हो रही हैं। ना सिर्फ हमारी आने वाली नस्लों को गुमराह कर रही है, बल्कि इनके जहनों में जिनसी हिजान पैदा कर रही है। ये लम्हा फिक्रिया है अरबाब इख्तियार के लिए, वालदैन के लिए और तमाम मकतबा फिक्र से ताल्लुक रखने वाले लोगों के, कि वो अपना अपना मौसर किरदार अदा करें ताकि हमारी नस्लें गुमराही के दलदल से बच सकें। इसने 50 डीवीडियां मुझे बेची हैं, ये इसने मुझे 50 डीवीडियां बेची हैं। नाज़रीन, ये था हमारी मोबाइल मार्केट का, जहाँ पर बहुत आसानी के साथ किसी के भी मोबाइल में 50, 60 या 100 रुपए फॉश क्लिप डाल दिए जाते हैं और उनसे फरमाइशें भी पूछी जाती हैं कि आपको कौन सा क्लिप चाहिए। अब ये जिम्मेदारी बनती है इन मार्केट्स के सदर हजरात, जो इस चीज़ पे सख्ती करें। जब वो उनको सपोर्ट करते हैं तो एटलीस्ट उनसे ये रिक्वेस्ट है कि इसके ऊपर उनकी सख्ती करें। ये तो था हाल मोबाइल मार्केट्स। अब चलते हैं सीडी शॉप की जानिब, जहां पर हमारे इन्फॉर्मर ने हमें इन्फॉर्म किया कि एक सीडी शॉप है जहां पर फहश फिल्मों का काम बहुत उरूज पर है। नॉर्थ नाज़माबाद के इलाके में कायम एक मशहूर वीडियो शॉप, इसके बारे में हमें पता चला कि यहां पर बड़ी तादाद में फहश फिल्मों का कारोबार जारी है। तो हमने अपने इन्फॉर्मर को इस दुकान में खुफिया कैमरे की मदद से सबूत इकट्ठे करने के लिए भेजा, लेकिन इससे पहले हमारा इन्फॉर्मर इससे फोन पे बात कर रहा था। वो फोन कॉल आप सुन सकते हैं। जी नाज़रीन, इस वक्त हम उस बच्चे को फोन मिला रहे हैं जिसने हमें आज का टाइम दिया है और हमारे इन्फॉर्मर को बुलाया कि जी आज वो है जो है सीडीज जो हैं वो आएंगी। अभी हमने उस बच्चे को कॉल मिला दी है और अभी जो भी गुफ्तगू होगी वो हम आपको सुनाएंगे। वो तमाम सीडियाँ जो रेनबो सेंटर जो कि मेन मरकज है कराची में, वहाँ से आती हैं। हम बात करें हेलो सलाम अलैकुम। हाँ सीडीज आ गई हैं। हाँ यार आ गई हैं। यार देख लो लव स्टोरी होगा सब आएंगी ना। सॉरी हेलो। अच्छा लव स्टोरी और मेरे को डबल में भी चाहिए भाई, ठीक है ना, स्टिकर के साथ। सही है सही है। ट्रांस ट्रांस में है आपके पास? ट्रांस में बैकग्राउंड में ट्रांस बज रहा हूँ भाई। क्या रेट है कुछ, यानी कि मैं हाई उसमें उठा रहा हूँ आपसे, यानी कि ठीक ठाक सीढ़ियाँ ले रहा हूँ, तो कुछ प्राइस कम करो। पक्की बात है ना, शोभा करवा देंगे ना। बस सही है, बस मैं आ रहा हूँ भाई मुझे, ठीक है मेरी पहले बात सुन लो। सही है, पोस्टर्स चाहिए ठीक है ना, ताकि जो है जो मेरा मैटर है वो मुझे क्या करना है, ठीक है ना, पोस्टर और अपना क्या बोलते हैं, ठीक है के अंदर ये मुझे लाजमी चाहिए हैं, आऊं या नहीं आऊं? आ जाओ आ जाओ। बस सही है, मैं आ रहा हूँ, ठीक है बस मैं आ रहा हूँ, 10 मिनट में आ रहा हूँ बस, ठीक है ना, ओके जानी। जी ना जी ना, अभी आपने पूरी गुफ्तगू अपने कानों से सुनी और अब जो है वहाँ पे रेट करेंगे। ये तमाम सीढ़ियाँ आपको बता दें, ये रेम्बो सेंटर मेन मरकज है, जैसे कि वहाँ पे बताया बताते भी हैं लोग जी रेम्बो सेंटर से लिए, और मोहल्लों के अंदर रिहायशी मोहल्लों के अंदर इन सीढ़ियों का बिकना एक बहुत अफसोसनाक बात है, जिस पर आज हम रेट करें। और साथ ही जब हमने SHO तहमूरी एजाज लोधी इस कारोबार के बारे में आगाह किया तो वो फौरी तौर पे हमारे साथ कार्रवाई करने के लिए तैयार हो गए और अपनी नफरी के साथ इस दुकान पे छापा मारने का हुक्म दिया।
हम इंतजार था कि कब हमारा इंफॉर्मर हमें सिग्नल दे तो हम इस वीडियो शॉप के अंदर जाके रेड करें। हम इस दुकान से कुछ फासले पर SHO एजाज लोधी के हमरा इंतजार कर रहे थे। जैसे ही हमें सिग्नल मिला हम इस दुकान में पहुंच गए। जब हम इस दुकान के अंदर दाखिल हुए तो इन्हीं का एक पोस्टर हमारा इस्तकबाल कर रहा था, जो इस बात का वाज़े सबूत था कि यहाँ पर फौश फिल्में बासानी दस्तियाब। प्ले करो, प्ले करो, प्ले करो, जल्दी लगाओ, जल्दी, ये जल्दी लगाओ, जल्दी लगाओ, प्ले करो। और यहाँ भी हमने वही तरीका अपनाया। जब हम पुलिस और कैमरे के साथ इस दुकान में दाखिल हुए और इसे वो CD लगाने को कहा जो हमारे मेंबर ने खरीदी थी, तो इस बच्चे ने इस बात का एतराफ किया कि ये फहश फिल्म है। इसमें जोर से बोलो, क्या कहते हैं, ब्लू फिल्म जी, आपके पास रखते हैं आप? ब्लू फिल्म क्यों रखते हैं आप अपने पास? मैं काम करता हूँ, सेड है। आप बहन को बुलाना, भाईजान को बुलाएं, बिल्कुल भाईजान को बुलाएं। और दूसरा बंदा कौन था इसकी दुकान पे? और निकाले बेटा, और खुद निकालो। देखो तुम खुद निकालोगे ना तो तुम्हें कोई कुछ नहीं कहेगा। शाबाश, ये खुद निकालेगा बच्चा। हाँ बिल्कुल, काशी भाई को भी फोन मिलाए और भी दो चार भाइयों को मिलाए। ये रहा एजाज भाई, ये भी रहा, ये भी पूरा। देख सकते हैं नाज़रीन यहाँ पर किस तरह खुलेआम ब्लू फिल्म दे रहे थे। आप भी जानने वाले हैं? आपके जानने वाले हैं? जानने वाले नहीं है, मैं यहाँ पे आता हूँ। अच्छा, आते हैं, आप फोन कर रहे हैं उनके लिए? नहीं नहीं, मैं यहाँ पे मोटर मोहल्ले में रहता हूँ सामने। अच्छा, ठीक है। और कहाँ बेटा, और कहाँ, और निकालो। नाज़रीन देख सकते हैं आप यहाँ पर कितनी सारी ब्लू फिल्म मौजूद थी। ये एक इसके अंदर भी है, एक इसके अंदर भी मौजूद है। हाँ जी, ये रही, और लाओ, और लाओ यार, तुम बोलो, सिर्फ ये जितनी है निकाल। हैं वो नहीं, वो सीढ़ियों के ऊपर वो पूरी पूरी चेक कर सकते हैं। ये बेटा, ये जो है ना, ये सब हमें ही पता है इनके कोड। नाज़रीन आप देख सकते हैं ये इस वक्त एक दुकान के अंदर एजाज साहब ने फौरन रेड की है और इस दुकान के अंदर से कितनी सारी ब्लू फिल्म निकली है। मोहल्ले के अंदर बैठ के ये फहश फिल्में बच्चों को दे रहे होते हैं और आपके सामने इस वक्त यहाँ बड़े मजे से चेक करा रहे थे जब हम आए। और ये इस वक्त दुकान है और आपके सामने सारी सूरत हाल है कि जहाँ पर ये देख सकते हैं नाज़रीन, ये आप देख सकते हैं सारी इन्होंने सारी ब्लू फिल्म्स के रैपर सब हाँ, ये सारी जमा करो, सारी जमा करो, सारी जमा करो, ये टोटल ब्लू फिल्म्स हैं सारी। इस बच्चे का बड़ा मासूमियत से कहना है कि मेरे पास इतनी है कि आप देख सकते हैं ये सीढ़ियाँ, ये सारे हॉट क्लिप्स, ये देख सकते हैं आप हॉट क्लिप्स, ये सारे यहाँ पर मौजूद हैं इस वक्त। ये आपके सामने पूरी दराज, ये पूरी दराज बाहर निकाल लो। ये इस वक्त में बड़े अफसोस की बात है जी, बहुत ले पुलिस ने इस दुकान की तलाशी ली तो यहाँ से बड़ी तादाद में फहश फिल्म और पोस्टर्स बरामद हुए। इस वक्त एजाज लोधी साहब ने बरवक्त यहाँ पर रेड की है दुकान के अंदर और जी क्या हो गया, आपकी दुकान है? हाँ। आपकी दुकान के अंदर ब्लू फिल्म दिखती है? ब्लू फिल्म दिखती है आपकी दुकान में? नहीं तो नहीं, आपके बच्चे ने बोला भाईजान की दुकान है, सब निकाल के दिया, लगा के दिखा रहा था वो, तो सारी ब्लू फिल्म थी, ब्लू फिल्म ने। आपको नहीं पता आपकी दुकान में क्या हो? बच्चा कह रहा है आपने रखवाई नहीं थी सारी, मैं तो यहाँ काम करता हूँ, आप लेकर आते? नहीं तो हम कहा, चले ठीक है, आ जाए जी। इसने 50 DVDs मुझे बेची है, मुझे 50 DVDs बेची है। कितनी बड़ी मकदार में आप देख सकते हैं यहाँ से ये सीढ़ियाँ बरामद हुई हैं, इसकी उम्र आप चेक करें और ये सारी सीढ़ियाँ यहाँ से बरामद हुई हैं और कितनी सारी सीढ़ियाँ आपके सामने हैं। पूरे पूरे बोरों के अंदर जो है वो गंदे पोस्टर्स यहाँ पर मौजूद हैं। कोई कह ना सके जी ये मोहल्ले की दुकानें और बीच रिहायशी मोहल्ले में बैठ के ये काम ये लोग इस तरह यहाँ पर कर रहे होते हैं और शर्म जो होती है बिल्कुल नहीं होती है इन लोगों को, किसी भी किस्म की शर्म नहीं होती है कि ये इतनी सारी फहश सीढ़ियाँ यहाँ पर पूरे पूरे बोरे जो हैं वो इधर रखे हुए हैं। ये सारी सूरत हाल आपके इस वक्त सामने है। क्या नाम क्या तुम्हारा?
जिया जिया जी यहाँ पे काम कर दो तुम जी मेरे कजन भाई की शॉप है मैं बैठता हूँ खाली अंकल मैं तो भाई ने बिठा के भाई ने बिठा के कहा ब्लू फिल्म में दो दो तुम पूरी पूरी तुम्हारी पता तुम्हें स्पाई वीडियो ही बन रही थी तुम आगे पीछे करके दिखा रहे थे नहीं अंकल ये वाला नहीं शर्म नहीं आती तुम्हें अंकल मुझे बाकी में नहीं सारी चीजें इस वक्त एजाज साहब क्या कहेंगे इस पूरी कार्रवाई के बारे में आप देखें ये आपके सामने ही है जो फिल्म है ब्लू प्रिंट और बच्चे को उम्र भी देखने के इसके खुद ही अभी मेरे ख्याल नाबालिग है देख के बड़ा अफसोस भी होता है कि ये मोहल्ले के बीच में बैठे हुए और रिहायशी मोहल्ला है उधर फैमिलीज रहती हैं और इस तरह बैठ के बीच में खुलेआम ये जो है काम कर रहे हैं आप क्या कहेंगे सारी सूरत हाल के बारे में ये देखें मोहल्ले वालों का भी काम है अगर इस किस्म की कोई इन्फॉर्मेशन तो मुतल्लिका पुलिस स्टेशन को इतला दें तो अब हमारे इलम में जैसे बात है आपके सामने जाकर रेड मारा और लेके आए हैं ये जरा इसमें कैमरा लेके जाओ ये दिखाओ ये नाजरीन यहाँ पर हजारों के लिहाज से ये सीढ़ियां हैं और ये आप ये देख सकते हैं कि रिहायशी मोहल्ले के अंदर ये सारी चीजें होना और जैसे ही एजाज साहब को इन्फॉर्मेशन मिली एजाज साहब ने वहाँ पे बर वक्त रेड मारी है जी नाजरीन आप लोगों ने देखा कि किस तरह इस दुकान में बड़ी तादाद से फौश फिल्में बरामद ये एक बहुत शर्मनाक बात है कि बीच रिहायशी इलाके में ये कारोबार उरूज पे और इससे ज्यादा शर्मनाक बात ये कि बेचने वाला एक मैट्रिक क्लास का स्टूडेंट था जिसका ये कहना था कि ये दुकान इसके बड़े भाई की और वो वहां महज सिर्फ काम करता है फौश फिल्में बेचना बल्कि उनको चेक कराना भी इसकी जिम्मेदारी थी क्या इंसान पैसे की लालच में इतना अंधा हो जाता है कि उसे इस बात का एहसास नहीं होता कि वो क्या काम कर रहा है अपने छोटे भाई को किस दलदल में धकेल रहा है जिस बच्चे की उम्र अभी पढ़ने की वो दुकानों पर बैठ के फौश फिल्में बेच रहा है अभी भी वक्त है सोचिएगा जो चलते हैं गुलशन इकबाल की एक दूसरी दुकान की जाए डॉल्फिन डीवीडी एंड सीडी शॉप जहां पर फौश फिल्मों का कारोबार तो रूज पे था लेकिन चोर ने ना सिर्फ कोतवाल को डांटा बल्कि मारा भी गुलशन इकबाल में वाक़ है डॉल्फिन डीवीडीज के नाम से चलने वाली एक दुकान के बारे में जब हमें पता चला कि यहां पर फौश फिल्में इंतहाई आसानी से मिल जाती हैं ये लोग तो बच्चों को भी फिल्में देने से गुरेज नहीं करते यही वजह है कि इस दुकान में आने वाले ज्यादातर नौ उम्र लड़कों की तादाद होती है जिनकी उम्र 12 से 17 के दरमियान होती है हमारी टीम मेंबर को हमने ये टास्क दिया कि वो इस दुकान में जाए और हिडन वीडियो बनाकर यहां से एक सीडी खरीद के लाए नाजीन ये बात साबित हो गई जो दुकान के अंदर लड़के बैठे हुए हैं ये यहाँ पर बच्चों को फौश फिल्में दे रहे हैं हम अपने नुमाइंदे से पूछेंगे इसने जाके क्या बात करी और क्या इससे उन्होंने कोई सवाल किया या बगैर कोई सवाल के सीडी दे दी क्या हुआ आपके क्या कहने पर उन्होंने सीडी दी जी मैं गया नॉर्मली जाके उनसे जाके मैंने कहा कि जी ब्लू फिल्म दे दें और उसने बड़े आसानी से मुझे दे दी बहुत आसानी बिल्कुल मैं दी उसने मुझे 80 रुपीज़ की दी है 80 रुपये में दी आपको 80 रुपये में यहाँ पर सीडी मिल गई है और अब जो है हम वहाँ पर रेड करेंगे ये सीढ़ियाँ अब बच्चों को दी जाती हैं आप जब हमारे हाथ सबूत आ गया कि इस दुकान के अंदर फौश फिल्मों का काम होता है तो हमने फौरन इस दुकान का रुख किया इकबाल में गुलशन थाने के बिल्कुल बैक साइड पे इसकी दुकान है और यहाँ पे बैठ के ये लड़के ये काम कर रहे हैं बेटा हो गया काम आपका है क्या दे रहे हो आप लोग यहाँ बैठ के क्या दे रहे हो यहाँ बैठ के किस चीज की सीढ़ी है ये किस चीज की सीढ़ी है लगाओ लगाओ सीढ़ी लगाओ सीढ़ी लगाओ बुलाओ जरा पुलिस को बुलाओ हमारे वहां पहुंचते ही मौजूद लड़कों ने हमें देखकर लड़ना शुरू कर दिया मौके पर हमें पुलिस को बुलाना पड़ा उन्होंने तो सारा इल्जाम हम पर रख दिया क्या नाम है आपका हमारे पास कोई नहीं है कोई ये पता नहीं ये चोर आदमी बाहर से लेके आया इसने मुझे बेची है इसने 50 डीवीडियां मुझे बेची है ये इसने मुझे 50 डीवीडियां बेची है चोर ये क्या कर रहा तू क्या कर रहा तू पुलिस को देखते ही उन लड़कों ने ये बयान दिया कि ये लड़का जो हमारा नुमाइंदा है ये इन्हें अभी अभी 50 डीवीडी बेच कर गया है
और इंतहाई गुस्से के अंदाज में उन्होंने हमारे साथी के ऊपर हाथ उठा दिया। ये इसने मुझे 50 डीवीडीयां बेची है। क्या कर रहा तू? क्या कर रहा तू? ये अभी तेरी हीरो, अभी हीरो तो तू बेच, तू खरीदता है, तू खरीदता है। किसने बेची? बेचने वाला ये खुद है। ये स्टाइल जो है ना, किसका भी बेचने वाला ये खुद है। आज हैं बाहर मिला रहा हूँ। हाँ जी, हमारा बंदा बेचने वाला है, ये खरीदता है। नाजीन यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये यहाँ पे, हाँ ये फाड़ो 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 फाड़ो, ये मेरे आप यहाँ देख सकते हैं। यहाँ पे पुलिस को अपने स्टाइल, एक मिनट क्या हो गया, स्टाइल दिखाएगा यहाँ पर, क्या करेगा वो, आप किसको बुलाएगा यहाँ पे? आप आ जाओ, आप दो मिनट आ जाओ, ये ले चले यहाँ से, आप आ जाओ ना, वही कह रहा हूँ ना, ये लेके चले, दोनों चले, ये भी जाएगा, इसने हाथ उठाया हमारे बंदे पे, अबे छोड़ा, हमने और कैमरा हाथ उठाया, तूने हाथ कैसे उठाया, तूने हाथ कैसे उठाया, गलत चीज कर रहे हो, चलो आप जाओ मेरे दुकान, दोनों जाओगे, दोनों मैं जाऊंगा, अबे ओ हीरो, हीरो अभी हीरो पन, और फाड़ बटन आगे से, और फाड़ बटन ये नाजगी ना आपके सामने, आपके सामने ये सीढ़ियाँ कि जिसको फोन मिला रहा हूँ, मिला बुला उसको, बुला मेरी बात करा, कौन है मिला, कौन है, सीढ़ियाँ बेच रहे हैं यहाँ पे बैठ के, ड्रामे कर रहे हो, अभी कुरान पे हाथ रख के कहता हूँ इसने 50 डीवीडीयां मुझे स्पून बेचा, बस इसने तुम्हें कुरान पे हाथ रखे, मैं कुरान पे हाथ रख के कहता हूँ तुम्हारी दुकान पे पहली बार आया, ये इसने मुझे बेचा है, मैं जानता हूँ ये मुझे रेनबो में मिलता है, मुझे नाजीन आपके सामने हमारा, बुलाओ बुलाओ बुलाओ, जिसको बुलाना है बुलाओ, जिसको बुलाने इधर रश लगाओ, मुझे बेची है, ये इसने मुझे 50 डीवीडीयां बेची है। हकीकत ये है कि ये डीवीडीज खरीदने वाला टारगेट की टीम का अपना एक मेंबर है, और छापे से पहले हमने आपको इससे फोन कॉल करते और डीवीडी की दुकान में जाते हुए भी दिखाया था। आप जो भी वो बेचता है आप खरीद तो भाई, देखो बुला बुला, जिसको बुला रहे बुलाओ, अपना कारोबार कर रहा है, जिसको बुला रहे बुलाओ, आप खरीद तो यहाँ कारोबार, आप खरीद तो, आप खरीद तो, कारोबार सबका है, और इनके हमें इनकी वो जरूरत ही नहीं, हमारे पास अपनी, हमारे पास अपनी हिडन फुटेज बन रही थी। ये दोनों नौजवान पुलिस की मौजूदगी में बड़ी डिटाई के साथ इस बात पे बजिद रहे कि अगर वो फौज फिल्में बेचते हैं तो ये कौन सी बड़ी बात है। ये दोनों नौजवान इस कदर शदीद अल्फाज हमारी टीम के लिए इस्तेमाल कर रहे थे जो हम ऑन एयर नहीं दिखा सकते। इन लड़कों का ये भी कहना था कि इनके एक टेलीफोन पर हमारी टीम को संगीन नतीज का सामना करना पड़ेगा। इन्होंने जब हमारे नुमाइंदे पे हाथ उठाया तो हमारे लिए बर्दाश्त करना थोड़ा मुश्किल था, लेकिन हम कानून अपने हाथ में नहीं ले सकते क्योंकि हमारा काम है आवाम को हकीकत दिखाना। इन लड़कों ने हमारे उस नुमाइंदे को जान से मारने की धमकी दी। नाज़रीन एक दफा फिर इस बात को मुलायजा फरमाइए कि किस तरह ये शख्स इस बात का एतराफ कर रहा है कि ये तो एक कारोबार है। आप जो भी वो बेचता है आप खरीद तो, भाई देखो बुला बुला, जिसको बुला रहे बुलाओ, अपना कारोबार कर रहा है, जिसको बुला रहे बुलाओ, आप खरीद तो, यहाँ कारोबार, आप खरीद तो, आप खरीद तो, कारोबार सबका है। अब जरा यहाँ भी गौर फरमाएं कि ये मौसूफ अपने कपड़ों को खुद फाड़ के ये कह रहे हैं कि मीडिया की टीम ने इन्हें मारा है। जरा मुलायजा फरमाइए। नाजीन यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये यहाँ पे, हाँ ये फाड़ो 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 फाड़ो, जी नाजीन आपने देखा
कि किस तरह इस दुकान के ऊपर फौज फिल्मों का कारोबार उरूज पर। और ना सिर्फ उन्होंने हमारी टीम को जान से मारने की धमकियां दी, बल्कि हमारी टीम के एक नुमाइंदे पर हाथ भी उठाए, जो हमारे लिए बर्दाश्त करना थोड़ा मुश्किल था, लेकिन हमारा काम होता है जराइम को दिखाना। बहुत से लोगों ने मुझे यह भी बोला कि ये तो सब जगह हो रहा है, ये तो एक आम सी बात, ये तो हर दुकान पे होता है। लेकिन मेरा सवाल ये कि क्या ये चीज हमारे माशरे में बिगाड़ पैदा नहीं करती? और ना सिर्फ बिगाड़ पैदा करती है, जो हमारी रिसर्च उसके मुताबिक जितने भी छोटे बच्चों के साथ गलत काम होते हैं, जो हमने अपने पिछले प्रोग्राम्स में दिखा चुके हैं, उनकी बड़ी वजह ये क्लिप्स होते हैं। अफसोस इस बात का है कि हमारे मुल्क में इस चीज को क्राइम ही नहीं समझा जाता। उन सीडी शॉप के मालिकान जो हमारी टीम को अपनी गीदड़ बख्तियां दे रहे हैं, उनको हम ये कहना चाहते हैं कि वो अब सुधर जाए। और वो तमाम दुकान वाले जो अभी भी ये काम कर रहे हैं, वो अब इस काम को बंद कर दें, क्योंकि उनकी दुकान पे कभी भी टारगेट हो सकता है। आवाम से सिर्फ इतना कहना चाहूंगा कि अपने इर्द गिर्द नजर रखें, अगर उनके इर्द गिर्द कोई भी गैर कानूनी काम हो रहा हो तो टारगेट की टीम को इन्फॉर्म कर सकते हैं। हमारा ईमेल एड्रेस और टेलीफोन नंबर इस वक्त स्क्रीन जा रहा होगा। अगले हफ्ते फिर हाजिर होंगे टारगेट के किसी नए एपिसोड के साथ। तब तक के लिए अपने मेजबान शहरी को इजाजत दीजिए। अल्लाह ने जमा।